अगर आपको खांसी जुकाम की समस्या है, गले की खराश ने परेशान कर रखा है, तो घर की आसान चीज़ें अपनाएं जिससे राहत मिल सके। नमस्कार दोस्तों, अगर आपको खांसी जुकाम है तो 1 चम्मच शहद में थोड़ा अदरक का रस मिला लेना और पी लेना। गर्म पानी पिएं, हल्की भाप लें, हल्दी वाला दूध पिएं, आराम करें, ठंडा पानी अवॉइड करें, इससे आपको आराम मिलेगा। ऐसी आसान जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।